देखिए बहुत सी गाड़ी में होता है क्या कि गाड़ी चलते चलते अंदर इसके होता है रबड़, बोनट की गैपिंग कम हो जाती है तो बोनट आवाज़ करने लगता है गड्ढे में। तो आज मैं आपको बताता हूँ, आप खुद अपने हाथ से सही कर सकते हैं कि बोनट को कैसे सही कर लें। तो देखिए ये बोनट ओपन करिए और देखिए ये रबड़ लगे रहते हैं बोनट पे दोनों साइड, आपको दिख रहा होगा। तो इसको क्या अपने अकॉर्डिंग इसको सेट कर लीजिए, बोनट को, बोनट के रबड़ को सेट कर लीजिए। ये घिस जाते हैं, जब पुराने हो जाते हैं तो घिस जाते हैं, तो बोनट आपकी गड्ढे में आवाज़ करने लगता है। इसको सेट करके आप देखिए, ये देखिए अब ये बिल्कुल गैपिंग कम हो गई है।